स्वागत है आपको ऐसे गैजेट्स में। और मैं हूं दिलीप और मैं आपके सामने लेकर आया हूं आईपैड प्रो की बैटरी को किस तरह से रिप्लेस किया जाता है। दोस्तों ये वीडियो आप लास्ट तक देखेंगे, आपको पता लगेगा कि बैटरी ख़राब होने के बाद जो है किस तरह से निकलता है। और ये बैटरी जो है इनबिल्ट बैटरी होती है दोस्तों, उसको निकालने से पहले हमें कितना स्टेप वर्क करना पड़ता है इस पर, ये चीज़ आप देख सकते हो। और वीडियो के लास्ट तक ज़रूर देखना जिससे आपको पता लगे। और दोस्तों एक बात और कहना चाहूँगा आपसे कि हमारी इस वीडियो को प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों इसी तरीके की अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आगे आपको लाइव रिपेयरिंग की ये वीडियो आपको दिखाने जा रहा हूँ, बने रहिए वीडियो के अंदर। दोस्तों हमने जो है स्क्रीन को रिमूव कर दिया है और रिमूव करने के बाद हमारे पास अब जो है इसकी कनेक्टर को हमें रिमूव करना है। उसके लिए हमें 3 स्क्रू को ओपन करना है। आप देख सकते हो 3 स्क्रू है। इसको ओपन करने के बाद आपको दिखाने वाला हूँ कि बैटरी को किस तरह से रिमूव करते हैं। आप बने रहिए इस वीडियो के अंदर।